Now in this video, I will explain Huffman algorithm and encoding and decoding of the message. So before going to Huffman procedure, first we understand the concept of what is a weighted path length of binary tree. So path length of a given node is the depth of that node. Okay. So किसी भी node का अगर मुझे path length calculate करना है तो root से मैं उसकी depth को calculate करूंगा and root is at zeroth level. Okay. Just for example, this is the external node. The value is 4. So what is the level number? So root is at level number 0. This is 1 and this is 2 and this is 3. You can say that you calculate the branch. So this is first branch and this is second branch and this is third branch. So the depth of this node is 3. Okay. So root hamara hamesha 0th level se hi hum isko count karte hain. So now what is the weighted external path length? So there are several external node and we calculate the path length of each and every node and multiply by that path length with the weight. Uske baad hum inka sum karenge. So that is the external weighted path length. So it is the sum of product of levels with its external weights of all external nodes. Like this, capital L is equal to Li multiplied by Wi, where Li is the external path length of particular node and Wi is the weight. Wi is the weight of that node. Okay. So इनको multiply करके और इस सबको sum करते हैं जितने भी external node हैं. Suppose let us assume the external node is small n. So whatever we got here, that is the external weighted path length. For example, हमारे इस एग्जांपल में कितने एक्सटर्नल नोड हैं? There are 7 एक्सटर्नल नोड्स. Now the first node have path length is 3, okay, and weight is 2. So it will be 3 multiplied by 2. अगर हम नेक्स्ट नोड की बात करें, तो weight is 4 and the path length is 1, 2 and 3. Okay, so 3 multiplied by 4. Okay, इसी तरीके से अगर हम लास्ट वाले नोड की बात करें, that is a 5, weight is 5. And a path length is 2. So 2 multiplied by 5. So hamara numerical calculation 59. So external weighted path length is 59. So Huffman ne hame bataya ke hum agar external nodes hamare paas n hain, to hum unse milkar ke banne wale jitne bhi binary tree hain, extended binary tree, unme minimum weighted path length ka tree kaise construct kare. So this idea given by Huffman. Okay, now Huffman. Now Huffman algorithm. Before going to Huffman algorithm, पहले हम इसको clear कर देते हैं इस point को. Suppose we have 4 external nodes, weights are 2, 8, 5, 3. तो हम इससे मिलकर बनने वाले कितने tree बना सकते हैं? So there are many way, there are many permutation combination जिस तरीके से हम इन trees को बना सकते हैं. For example, मैंने यहाँ पे screen के ऊपर 4 trees बनाए हैं. So what will be the path length of tree number 1? The path length of tree number 1 according to formula will be 43. Hum 43 calculate karte hain. Now path length of second tree, it will be 36. So external weighted path length of this structure is 36. Now what about this structure? Now the value is 45. ओके, सो पाथ लेंथ अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो 45 आएगा. अगर हम ऐसा स्ट्रक्चर देते हैं तो द पाथ लेंथ इज 33. तो अमंग दीस 4 ट्रीज, सो मिनिमम वेटेड पाथ लेंथ ट्री इज T4. क्योंकि उसका पाथ लेंथ आता है 33. 43, 36, 45 और 33 में मिनिमम कौन है? दैट इज 33. तो हफमैन ने हमें इस अप्रोच को बताया कि हम इस तरह के स्ट्रक्चर को कैसे क्रिएट कर सकते हैं, कैसे बना सकते हैं. So come to the algorithm. So David Huffman gave an algorithm which find a minimum weighted path length tree of a given external weights. So what is the idea? Now step number 1, our process is start from the list of external nodes jo ke aapke diye hue hain nodes, unke weights ko aap ek list ki form mein yahan pe collect karenge. Now these external nodes treated as a separate tree. Okay, so this is the initial Huffman trees. So kitne trees ho gaye? There are n trees. Okay, Huffman trees.
नाउ इन सारे वेट्स को, इन सारे ट्रीज को हम एक क्यू के अंदर रखेंगे, दैट इज ए स्पेशल डेटा स्ट्रक्चर, दैट इज ए प्रायोरिटी क्यू. ओके, इस प्रायोरिटी क्यू को हम जब इम्प्लीमेंट करते हैं तो हम हीप, मैक्स हीप के थ्रू इसको क्रिएट कर सकते हैं, या मिन हीप, सॉरी, यहाँ पे हम जो क्रिएट करेंगे इसको मिन हीप के थ्रू क्रिएट करेंगे. नाउ आफ्टर दैट नेक्स्ट स्टेप, लिस्ट क्रिएट करने के बाद में आप रिमूव करेंगे फर्स्ट टू स्मॉलेस्ट ट्री. इसीलिए हम मिन हीप से यहाँ पे इसको क्रिएट किया है, क्योंकि हमें स्मॉलर वैल्यू को एक्सट्रैक्ट करना है. नाउ लिस्ट हैव एन वेट्स, और इसमें से हमने दो मिनिमम वेट्स को एक्सट्रैक्ट कर लिया. फॉर एग्जाम्पल, दैट वेट्स आर डब्ल्यू आई एंड डब्ल्यू जे. ओके, नाउ क्रिएट ए न्यू ट्री. अब इन से मिला करके एक नया ट्री हम बनाएंगे. सो डब्ल्यू आई एंड डब्ल्यू जे विल बी द चाइल्ड एंड पेरेंट विल बी द सम ऑफ डब्ल्यू आई एंड डब्ल्यू जे. जो भी आपने मिनिमम वेट निकाले थे उनका सम करके ट्री आपने बनाया पेरेंट. ओके, वेयर डब्ल्यू आई इज स्मॉलर देन डब्ल्यू जे. ओके, तो आपने काम क्या किया, एक लिस्ट बनाया और उसमें से दो ट्री को सब्ट्रैक्ट कर लिया और एक नया ट्री बनाया. नाउ इन स्टेप नंबर थ्री, नाउ एड दिस न्यू ट्री इन टू द प्रायोरिटी क्यू. दोबारा से आपने नए ट्री को इसमें इंसर्ट कर दिया. सो इन दिस वे आवर लिस्ट साइज विल बी एन माइनस वन. अभी इसमें एन एलिमेंट्स थे, दो आपने सब्ट्रैक्ट किए, एक नया ट्री बनाया और दूसरा ट्री इसमें इंट्रोड्यूस कर दिया, दैट्स वाई दिस इज एन माइनस वन. ओके, नाउ दिस प्रोसीजर, आप स्टेप नंबर टू से इस प्रोसेस को कंटिन्यू रखेंगे जब तक कि आप दो मिनिमम को एक्सट्रैक्ट करेंगे, उनको कंबाइंड करेंगे, फिर दो मिनिमम को एक्सट्रैक्ट करेंगे, फिर उनको कंबाइंड करके एक नया ट्री उसमें ऐड करेंगे. सो टिल नाउ, जब तक कि आपको एक ट्री नहीं मिलता. सो दैट ट्री इज कॉल्ड अ हफमैन ट्री. ओके, सो इस ट्री को हम इनकोडिंग, मैसेज डिकोडिंग में यूज कर सकते हैं. और हफमैन ट्री कैसे बनाएंगे, लेट अस go with this example. Now suppose we have six external node with weights 13, 2, 9, 7, 3 and 6. इस question को मैं दूसरी तरीके से भी read कर सकता हूँ. Suppose you have write a message जिसमें G का जो repetition है वो 13 times है, I जो है वो 2 times use हुआ है, capital E 9 times use हुआ है, कैपिटल ए 7 टाइम्स, टी 3 टाइम्स और एम की फ्रीक्वेंसी 6 है. सो कंस्ट्रक्ट द ट्री विद मिनिमम वेटेड पाथ लेंथ यूजिंग हफमैन एल्गोरिथम. सो अकॉर्डिंग टू एल्गोरिथम, हम पहले स्टेप्स पे जाएंगे एंड द सेकेंड पार्ट ऑफ दिस क्वेश्चन इज दिस, एंड इनकोड ईच अल्फाबेट, जो भी अल्फाबेट्स आप मैसेज में यूज कर रहे हैं उसको इनकोड करना है और इस मैसेज को डिकोड करना है. So message was 10001010011. Okay, तो इस पूरे question को समझते हैं यहाँ पर. Now the solution, the step number one. Here each data item belong to its own subtree. Okay, आप इसको एक list बनाएंगे और उस list में separate आप जितने भी alphabets use हुए हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6. तो देर आर सिक्स ट्रीज और सिक्स ट्री की एक लिस्ट बनाएंगे लाइक दिस. द फर्स्ट वन इज ए जी. ओके, रिपीटेशन इज 13. नेक्स्ट अल्फाबेट इज आई, आई फ्रीक्वेंसी इज 2. नाउ ई फ्रीक्वेंसी इज 9. ए फ्रीक्वेंसी इज 7. टी रिपीट हुआ है 3 टाइम्स. एम, एम का रिपीटेशन हुआ है 6 टाइम्स. ओके, सो दिस इज द लिस्ट और ये अपने में एक ट्री है, एक ही नोड के साथ बना हुआ है, ओनली वन एक्सटर्नल नोड. नाउ अकॉर्डिंग टू एल्गोरिथम, वी सिलेक्ट टू चीपेस्ट एक्सटर्नल वेट्स. सो टू इज द मिनिमम. ओके, नेक्स्ट मिनिमम इज टी 3. ओके, सो दिस इज स्टेप नंबर वन. ओके, नाउ आफ्टर दैट इन स्टेप नंबर टू, here the subtrees that were shaded are joined together to form a subtree with weight 2 plus 3 is equal to 5. aap yahan se isko extract karenge pehle like this. pehle to g ko hum likh lete hain, e ko bhi yahan pe likh lete hain, a ko likhte hain and m is equal to 6. now inko extract kiya, i
एंड देन टी. ओके, क्लब किया यहां पर और पेरेंट का वैल्यू आ गया 2 + 3, दैट इज 5. ओके, सो जो स्मॉलर वैल्यू है उसको लेफ्ट में रखना है और जो ग्रेटर वैल्यू है उसको राइट में लिखना है. बट दिस इज नॉट हार्ड एंड फास्ट. अगर हम स्मॉलर वैल्यू को लेफ्ट में रखते हैं तो पूरे प्रोसीजर में स्मॉलर वैल्यू को लेफ्ट में ही रखना है. अगर आप स्मॉलर वैल्यू को राइट में रखते हैं तो पूरे प्रोसीजर में आपको वही फॉलो करना होगा कि स्मॉलर जो है वो राइट में और ग्रेटर वैल्यू लेफ्ट साइड में. बट हमने यहाँ पर जो लिया है स्मॉलर वैल्यू को लेफ्ट साइड में और ग्रेटर वैल्यू को राइट साइड में. नाउ वंस अगेन सिलेक्ट द मिनिमम वैल्यू. तो देयर आर टू मिनिमम वैल्यू, द 5 and 6, उनको हमने शेड किया. नाउ इन नेक्स्ट स्टेप नाउ एक्सट्रैक्ट दीज टू मिनिमम वैल्यू एंड इन दोनों ट्री को क्लब करके एक नया ट्री बनाएंगे लाइक दिस. नाउ 5 इज स्मॉलर, 6 इज ग्रेटर, इन दोनों को ज्वाइन किया तो पेरेंट विल बी 5 + 6, दैट इज 11. ओके, ये प्रोसेस हमें आगे भी बढ़ाना है. राइट नाउ वी हैव 4 नोड्स. ओके, पहले 6 थे फिर 5 हुए, अब आपके पास में नोड्स कितने हैं, ट्री कितने हैं, 4 ट्रीज. नाउ इन नेक्स्ट स्टेप उसी चीज को फिर फॉलो करेंगे. नाउ सिलेक्ट टू चीपेस्ट ट्री, टू चीपेस्ट वेट्स. तो फर्स्ट वन इज 7 एंड अनदर वन इज 9. ओके, इनको ज्वाइन करेंगे, हम एक ट्री बनाएंगे, इनको यहां से एक्सट्रैक्ट करेंगे, प्रायोरिटी क्यू में से यहां से निकाल लेंगे. ओके, नाउ 7 and 9, दैट इज 16. एक नया ट्री आपने यहां पे इंट्रोड्यूस किया. नाउ यू हैव ओनली 3 ट्री. ओके, प्रोसेस आपका कहां तक जाएगा, जहां तक जब तक कि आपका एक ट्री नहीं बन जाता. सो कम टू हियर. नाउ वंस अगेन सिलेक्ट टू चीपेस्ट. सो द फर्स्ट वन इज 11 एंड अनदर वन इज 13. सो 11 विल बी ऑन द राइट साइड और 13 ग्रेटर होने के नाते आपके राइट हैंड साइड में आएगा. सो 11 इज हियर, 13 इज देयर, इनको ज्वाइन किया, एक नया रूट बना. द वैल्यू इज 11 + 13, दैट इज 24. ओके, राइट नाउ यू हैव ओनली 2 बाइनरी ट्री. सो कम टू हियर, आपके पास चॉइस नहीं है, 2 मिनिमम निकालने. तो फर्स्ट वन इज 16, अनदर वन इज 24. बट 16 इज स्मॉलर, सो ये आपके लेफ्ट हैंड साइड में जाएगा और 24 जो है वो राइट हैंड साइड में रहने वाला है लाइक दिस. नाउ इन दोनों को ज्वाइन किया. नाउ 16 + 24, दैट इज 40. सो राइट नाउ यू हैव ओनली 1 ट्री एंड दिस ट्री इज कॉल्ड द हफमैन ट्री, दैट इज द मिनिमम वेटेड पाथ लेंथ ट्री. ओके, तो ये आप हफमैन ट्री को इस तरीके से बना सकते हैं. नाउ आफ्टर दैट क्वेश्चन का जो सेकेंड पार्ट था उसमें आपको मैसेज, हर एक अल्फाबेट को एक कोड देना है. जैसे ASCII वैल्यू में आपका कोड रहता है बट उसका लेंथ जो है वो फिक्स रहता है, बट यहाँ पर लेंथ जो है वो वेरी करेगा. तो दैट इज ए वेरिएबल लेंथ इनकोडिंग. सो अकॉर्डिंग टू दिस इनकोडिंग मेथड, फर्स्ट वी क्रिएट ए हफमैन ट्री लाइक दिस. हफमैन एल्गोरिथम के अकॉर्डिंग पहले हमें उस ट्री को क्रिएट करना होगा, कितने अल्फाबेट्स कितनी बार रिपीट हुए, उनकी फ्रीक्वेंसी क्या है अकॉर्डिंग टू दैट वन. नाउ आफ्टर दैट दिस हफमैन ट्री इज यूज फॉर इनकोडिंग द डेटा सेट. ओके, किस तरीके से हम इनकोड करेंगे, जो लेफ्ट ब्रांच है उस पर हम पुट करेंगे 0 और राइट ब्रांच है उस पर हम पुट करेंगे 1. सो फॉर दिस एवरी लेफ्ट ब्रांच इज कोडेड विद 0 एंड एवरी राइट ब्रांच इज कोडेड विद 1 लाइक दिस. 0 1 0 1 0 1, this is 0 1, same 0 1. Okay, now what will be the code? In this way the given alphabets jo aap yahan pe use kar rahe hain, that is S, C, I, T, M and E, are coded as follows. Aapka capital A, agar root se hum dekhte hain to branch jo hum cover karke layenge, that is first branch is 0 and the second branch is also 0. सो दिस इज द टेबल, दिस इज द अल्फाबेट्स जो हमारे मैसेज में यूज हुए थे एंड दिस इज द फ्रीक्वेंसी कौन कितनी बार यूज हुआ एंड दिस इज द कोड और उस कोड की लेंथ कितनी है, दैट इज बिट्स कितने हैं उसमें. नाउ कैपिटल ए का जो कोड बनेगा, आप रूट से स्टार्ट करिए, तो फर्स्ट वन इज 0 एंड अनदर वन इज ऑल्सो 0, सो दैट इज 0 0, सो यू कैन राइट हियर 0 एंड द बिट्स इज 2. ओके, नाउ कैपिटल ई के पास आप रूट से अगर चल के आएंगे तो आपको पहला ब्रांच ट्रेवर्स करना पड़ेगा विद 0 एंड
एंड द सेकेंड इज वन, सो दिस इज जीरो वन. ओके, ये भी रेड कलर से कर दिया. नाउ ही आप लिखेंगे जीरो वन इन दिस सेल एंड अ बिट. हाउ मेनी बिट्स? देयर आर टू बिट्स इन दिस कोड, दैट इज टू. नाउ कम टू आई, वेयर इज आई? आई इज हियर. तो अगर आई के पास हमें आना है रूट से, तो फर्स्ट ब्रांच, सेकेंड ब्रांच, थर्ड ब्रांच एंड फोर्थ ब्रांच, दैट इज 1000. सो यू राइट हियर 1000 एंड अ टोटल नंबर ऑफ बिट्स 4. नाउ कम टू टी, टी पे अगर आप आएंगे रूट से, तो दैट इज 100 एंड अनदर वन इज 1. सो यू कैन राइट 1001 एंड टोटल बिट्स इज 4. ओके, नाउ कम टू दिस वन एम. ओके, एम आप अगर ट्रेवर्स करेंगे रूट से, तो फर्स्ट यू कवर द वन एंड देन जीरो एंड देन वन. ओके, दिस वन 101, 3 बिट्स. नाउ कम टू जी, जिसका रिपीटेशन 13 टाइम्स हुआ है. सो यू सी हियर फ्रॉम रूट, दिस इज वन एंड अदर वन इज ऑल्सो वन. सो कोड इज 11 एंड द टोटल बिट्स इज 2. ठीक है, तो अब हमारे जो अल्फाबेट्स जो यूज हुए हैं, उनका कोड जो है वो ये है और उनकी बिट लेंथ ये है. तो अगर आप कोई मैसेज लिख भी रहे हैं, तो हम यहाँ पे ASCII वैल्यू का यूज ना करते हुए ये बिट का यूज करेंगे. सो डेफिनेटली हमारा जो मैसेज जो है वो कंप्रेस्ड होगा, कम साइज का होगा. नाउ आफ्टर दैट मैसेज को हमें डिकोड करना है. सो डिकोड का प्रोसीजर कैसे रहेगा? हफमैन डिकोडिंग. Now to decode the message जो आपने पहले से encode कर रखा था, we require a Huffman tree. सबसे पहले हमें Huffman tree की जरूरत पड़ेगी, like this, जो अभी हमें इसी example में बनाया था. Okay? Now the first step, we start from the root. हम message को पढ़ना start करेंगे और root से start करेंगे. ठीक है, अगर हम जीरो आता है तो हम लेफ्ट ब्रांच को विजिट करेंगे, अगर वन आता है तो हम राइट ब्रांच को विजिट करेंगे. सो इफ करंट बिट इज जीरो, वी मूव टू द लेफ्ट नोड. इफ करंट बिट इज वन, वी गो टू द राइट साइड. ओके, नाउ इफ ड्यूरिंग ट्रेवर्सल अगर लीफ नोड इनकाउंटर होता है, तो आप उस लीफ नोड के अल्फाबेट को स्क्रीन के ऊपर प्रिंट करेंगे. ओके, और प्रोसीजर को फिर से कंटिन्यू करेंगे. सो इफ ड्यूरिंग ट्रेवर्सल इफ वी एनकाउंटर लीफ नोड, वी प्रिंट करेक्टर ऑफ दैट पर्टिकुलर लीफ नोड एंड गो टू स्टेप नंबर 1. फिर से आप स्टार्ट करेंगे कि अब कौन सा अल्फाबेट आता है, रूट पे चले जाएंगे और फिर से आप 0101 करके zigzag करते हुए पर्टिकुलर लीफ पे जाएंगे और दूसरे लीफ को प्रिंट करेंगे. सो कम टू दिस एग्जाम्पल. सपोज क्वेश्चन में दिया था कि आपको इसको डिकोड करना है, इस मैसेज को. सो स्टार्ट फ्रॉम रूट. ओके, सो दिस इज रूट, पहले वन आता है. ओके, दिस वन. सो अब वन आएगा तो आप कौन सी साइड में जाएंगे? आप जाएंगे राइट हैंड साइड में. ओके, नाउ नेक्स्ट इज जीरो, आपने जीरो को रीड किया. ओके, तो आप यहाँ पर हैं, राइट नाउ यू आर हेयर. तो आप कौन सी ब्रांच को विजिट करेंगे? लेफ्ट ब्रांच को विजिट करेंगे, बिकॉज दिस इज जीरो. नाउ थर्ड अल्फाबेट, थर्ड सिंबल इज जीरो, अगेन जीरो. सो राइट नाउ यू आर हेयर. तो आपके पास दो चॉइस हैं किस तरफ मूव करना है. तो आपने जीरो रीड किया, तो यू गो टू हेयर, दैट इज जीरो. नाउ नेक्स्ट, अगेन जीरो, आप जीरो को रीड कर रहे हैं. ओके, नाउ यू आर हेयर, यू हैव टू चॉइस. तो डेफिनेटली जीरो रीड किया है, तो मैं लेफ्ट ब्रांच के ऊपर विजिट करूंगा. सो दिस इज आई. ओके, दिस इज द लीफ नोड. तो ये आपका पहला डिकोड हुआ, दैट इज आई. ओके, नाउ कम टू, वंस अगेन कम टू द, आप फिर से स्टेप नंबर 1 पे जाएंगे, फिर से रूट पे जाएंगे. आप 4 सिंबल्स रीड कर चुके हैं. नाउ नेक्स्ट सिंबल इज 1. सो इफ यू रीड 1, सो गो टू द राइट साइड. अब आप 1 पढ़ रहे हैं यहाँ पर, तो डेफिनेटली यू आर हेयर, रूट के ऊपर है. और 1 आप राइट ब्रांच को पहले जाएंगे. ओके, ग्रीन कलर से जो मैंने किया. नाउ द नेक्स्ट सिंबल इज 0, आपने 0 को रीड किया. नाउ यू आर हेयर, सो गो टू द लेफ्ट. ओके, ये ग्रीन कलर से किया है. Now the next symbol जो आप read कर रहे हैं, that is also 1. Okay? So आपके पास में दो choice हैं, left और right. Definitely 1 read किया तो मैं right में चाहूंगा. Now this is a leaf node and this is M. Okay? So here the message आप यहाँ पे लिखेंगे, that is M. Right? Now once again come to, जैसे ही आप leaf node पे आते हैं, तो फिर से आप procedure को दोबारा से start करते हैं, root के ऊपर जाते हैं. So you are here right now. Now the next symbol is 0. 0 को read कर रहे हैं हम. Okay? So you are here. So go to the left side.
ओके, रूट से जीरो पड़ता है तो आप लेफ्ट साइड में जाएंगे. नाउ वंस अगेन जीरो, ओके, आपने दोबारा से जीरो को रीड किया. सो यू आर हेयर, सो यू हैव टू चॉइस, लेफ्ट या राइट. तो डेफिनेटली जीरो लेफ्ट पे, तो हम लेफ्ट ब्रांच को विजिट करेंगे. नाउ वी इनकाउंटर द लीफ नोड, दैट इज ए कैपिटल ए. सो कैपिटल ए इज नेक्स्ट सिंबल जो कि हमने डिकोड किया. सो दिस इज ए, ओके. नाउ गो टू द स्टेप नंबर वन. दोबारा से हम रूट के ऊपर आएंगे. आप कहाँ तक रीड कर चुके हैं? यहाँ तक रीड कर चुके हैं. नाउ द नेक्स्ट सिंबल इज वन, तो वन को हम यहाँ पे रीड करेंगे. नाउ यू आर हेयर, सो गो टू द राइट साइड, ओके, येलो कलर से हमने दिया है. नाउ द नेक्स्ट सिंबल इज अगेन वन, ओके. नाउ यू आर हेयर, सो गो टू द राइट साइड, क्योंकि आपके पास वन के लिए राइट हैंड साइड ब्रांच को विजिट करना है. सो जैसे ही आप जाते हैं, सो यू इनकाउंटर द लीफ नोड, दैट इज जी, दैट इज ओके जी. तो आपने दूसरा भी एक सिंबल को यहाँ पे डिकोड कर लिया, दैट इज जी. नाउ प्रोसीजर आपका यहाँ पे एंड होता है जब तक के फिर आप पूरा मैसेज डिकोड नहीं कर लेते. नाउ गो टू द स्टेप नंबर वन. जैसे ही आप स्टेप नंबर वन पे आते हैं, सो द नेक्स्ट सिंबल इज जीरो. आपने जीरो को रीड किया. सो यू हैव टू चॉइस, नाउ गो टू द लेफ्ट साइड, ओके, ये ब्लू कलर से. नाउ यू आर हेयर, और द नेक्स्ट सिंबल इज वन. आपने वन को रीड किया, दिस इज द लास्ट सिंबल. तो आपके पास में दो चॉइस है. नाउ गो टू द राइट साइड, दैट इज ए ई, ओके. सो नेक्स्ट डिकोडेड सिंबल इज ई, दिस वन. एंड प्रोसेस स्टॉप बिकॉज एंड ऑफ स्ट्रिंग इज हेयर. सो द दिस मैसेज इज इमेज, जो इसके पीछे लिखा था वो क्या था? इमेज. सो दिस इज द हाफ मून डिकोडिंग मेथड. नाउ थैंक यू. नेक्स्ट वीडियो में हम इसको इम्प्लीमेंटेशन पार्ट को एक्सप्लेन करेंगे.